हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के ब्लॉग में फिर से एक बार हम संदीप भाई आए गए। कहाँ गए भाई? कौन सी पार्क आ गए बताइए? अरे शहीद स्मारक पार्क आ चुके हम लोग आज। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे सन्नाटा पड़ा हुआ पूरा। बहुत पब्लिक इधर, बहुत पब्लिक है यार, आधी पब्लिक है। इस पार्क का टिकट है 10 रुपये। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत अच्छी पार्क है। आप लोग घूमने आइए, बहुत एंजॉय करिए और मतलब कि बहुत मज़ा आ जाएगा। और उधर वाल बहुत अच्छे से बना है। और इधर वाल देख रहे हैं फूल बगीचे टाइम में बहुत अच्छा है, बेहतरीन है यार। यहाँ गुलाब के फूल लगे, काफी लगे अच्छे अच्छे, बहुत चीज़ है। मतलब कि यहाँ पर आप आएंगे, मीनार देखने को मिलेगा, देखिए आपको सब कुछ मिलेगा यहाँ पे।